Yeah. हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। तो लोग सभी जानते हैं प्लेन जो ज्वाइन कर लॉग में गैस मिलते हैं मेरे साथ में मेरे रिश्ते भाई हम साइकिल से आ रहे हैं। गाइस एपी कॉलोनी पहुंच चुके हैं, अब गया को ले जाएगा तो गोल बीघा पहुंच के बात करते हैं। तब तक गाइस गोल बीघा पहुंच चुके हैं। यह है गाइस प्रहलाद और ये रहा आपका यह हमारा शोरूम। गोल बीघा पहुंच चुके हैं गाइस, अब चौक पहुंचेंगे। गोल बीघा गाइस, और यह है विष्णुपत वाला रोड। विष्णुपत वाला रोड है गाइस ये। तो गाइस मिलते हैं अब चौक पे। बाय गाइस, चौक पहुंच चुके हैं, हीटू आने वाला है और फिर हम लोग जाएंगे कोतवाली थाना होते मानपुर। हीटू है गाइस, कॉर्नर हाउस। मिलते हैं गाइस पहुंच के। गाइस अब केदारनाथ पहुंचने वाले हैं। आ गया गाइस केदारनाथ। मैंने वाला आ गया गेट। ये वाला गेट केदारनाथ का। तो गाइस लगेगा, साइकिल से जा रहे हैं तो आधा घंटा लग ही जाएगा, 1 घंटा। अब बॉम्बे से लगा गाइस तब तक लिए गाइस अब पहुंचने वाले हैं बॉम्बे से। और आगे कोतवाली थाना होते हम निकले हैं मानपुर। आगे प्लाजा तो गाइस अब पहुंचने वाले हैं मानपुर पुल के पास। अभी तो गाइस प्रमोद पार्क की हैं, रोड लड्डू भंडार, और पहुंचेंगे मानपुर पुल। गाइस मानपुर पुल पहुंच के मिलते हैं। तो गाइस अब मानपुर पुल पहुंचने वाले हैं। पहुंच के मिलते हैं गाइस। पहुंच चुके हैं मानपुर पुल। कुछ देर में पहुंच जाएंगे। जो सूर्य मंदिर नया बना है दिखा देते हैं, थोड़ा दिख रहा होगा। और 2 पार्ट में ब्लॉग आएगा गाइस। और अभी जाएंगे हम लोग एयरप्लेन रेस्टोरेंट जो बनाया न्यू, और ये सूर्य मंदिर जो नहीं बनाया। दोनों अलग अलग ब्लॉग आएगा। जल्दी से जल्दी 500 सब्सक्राइबर कंप्लीट करवाओ हमारा।
मंदिर है वो दूर से दिख रहा है और नीचे से दिखाने वो डैम है। वो है मंदिर। ये है गाइस वो मंदिर। उस पटीले का वो साइड ले लो गाइस, अब पहुंच चुके हैं। हाथ देकर मुड़ना। नहीं हम लोग ऊपर से दिखा दे रहे हैं गाइस, ऊपर से दिखा देंगे गाइस। तो गाइस ये सूर्य मंदिर पहुंच चुके हैं और यहाँ से हम लोग जा रहे हैं अजमेर रेस्टोरेंट। यह है गाइस मानपुर पुल, यह है साथ मेरे SY। तो गाइस मानपुर पुल से उतर चुके हैं। साइड में चल मंदिर का मंदिर है गाइस। वहाँ से ये सब मेरा मार्ट यहाँ भी है। आधा घंटे का रास्ता होगा ना गाड़ी से ऋषिकेश, आधा घंटे का रास्ता एयरप्लेन रेस्टोरेंट, आधा घंटा का रास्ता है गाइस। गाइस भी जैलन भंडार पार कर रहे हैं हम लोग। बहुत भीड़ है गाइस। कल भी आए थे हम लोग देखने रास्ता और आज बनाते हैं ब्लॉग। पेट्रोल पंप पार्क कर चुके हैं। पहुंचे थे मस्जिद जल्दी से जल्दी 500 सब्सक्राइबर कंप्लीट करवा दो। तो इतना दूर दूर जाकर हम लोग साइकिल से ब्लॉग बनाते हैं। जल्दी से जल्दी 500 सब्सक्राइबर कंप्लीट करा दो। तो गाइस अब पहुंचने वाले हैं। अभी हम लोग पहुंचे हैं यूरेंस प्रीमियर यहाँ है गाइस, उसके आगे है आपका एयरप्लेन रेस्टोरेंट। तो भाई जा रहे हैं हम। जैसे पेट्रोल पंप है उसके आगे ही है, मतलब जो सूर्य मंदिर है वहाँ से आधा 1 किलोमीटर होगा मेरे हिसाब से। ये है गाइस पहुंच चुके हैं हम लोग। प्लेन दिख रहा होगा, प्लेन दिख रहा होगा गाइस।
चुके हैं। ये है गाइस, अंदर आना मना है, मना है अंदर।